हेलो गाइस, सो कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे और आगे भी बढ़िया रहना। सो मैं हूँ राहुल, आप सबको स्वागत है मेरा एक नए वीडियो में। सो लेट्स स्टार्ट माय वीडियो। सो गाइस, आज जो है पूरा दिन मतलब पूरा सुबह से ही आज आसमान में क्लाउड है, इसलिए आज धूप नहीं निकला है, इसलिए वीडियो का जो क्वालिटी है वो थोड़ा घट जाएगा, इसलिए थोड़ा एडजस्ट कर लेना गाइस। सो गाइस, देख सकते हो कि आज रोड पे थोड़ा बहुत ट्रैफिक है, क्योंकि आज सैटरडे है, इसलिए सब लोग जो टूरिस्ट है वो लोग दीघा जा रहे हैं घूमने के लिए, इसलिए यहाँ पे रोड पे जो है ट्रैफिक है गाइस। सो चलते हैं। सो गाइस, देख सकते हो अंकल जो है सुजुकी जिक्सर लेके जा रहे हैं, उसका जो व्हील है नियॉन कलर का है और इस पे बैड बॉय रैप क्या हुआ है। अंकल क्या ही बोलूँ गाइस, बैड बॉय रैप कर दिया, देख सकते हो। तो गाइस, आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, जो भी हमारे चैनल पर नए हो प्लीज़ एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना गाइस। इसको देख लो गाइस, दाएं तरफ मतलब हाथ दिखा रहा है और जा रहा है बाएं तरफ। इससे अच्छा तो पापा की परिया ड्राइव कर लेती है गाइस।